In the last lecture, we started the group theory. So basically, what is the group theory? Group theory means the strength of set with respect to operator. And what are the uses of group theory in the case of supercomputing or in the studying of black holes? Basically, these are the two main. Then we started the basically some properties of group theory. Then first we discussed the closure property. When the set satisfies the closure property, then it becomes the algebraic structure. When the algebraic structure satisfies the associative property, then it becomes the semigroup. When the semigroup satisfies the identity property, then it becomes the monoid. And when the monoid follow the inverse property, then it becomes the group. And when the finally the group follow the commutative property, then it becomes the abelian group. ये बेटा हम लोगों ने last class में discuss किया था, और how we fill this table, either it is satisfy algebraic structure or not, ये हम लोगों ने last class में discuss किया था. इसका बेटा हम कुछ question कर रहे थे. हाँ बेटा, ये वाला question कर रहे थे, ये बताओ. ये वाला let a 135 into infinity and b is 246 infinity, then what is the highest structure achieved by each of them? Give me answer. Haan sir, iska kya answer hai batao. हेलो. हाँ बेटा, कर रहे हो नहीं कर रहे हो? हाँ, इसका आंसर बताओ बेटा मुझे. जो भी आए बेटा, हमको कुछ नहीं छूटा, ये पहला ही क्वेश्चन है जो हम डिस्कस कर रहे हैं. तो यहाँ पे क्या है बेटा, ए. तो ए क्या दे रखा है? ए का जो सेट दे रखा है, that is odd number, और B is the even number set. तो ये क्या कह रहा है? A first वाला case क्या कह रहा है? Odd number with respect to plus operator. तो odd number with respect to plus operator तो हमें मालूम है कि यदि हम 1 + 3 करें क्या हो जाएगा? 4 आ जाएगा. तो 3 + 1 4 है, 4 इसमें है ही नहीं. तो उसका मतलब क्या है? It is not satisfy closure property. तो जब ये क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं करेगा तो ये क्या है? ये कुछ भी नहीं बन पाएगा. तो ये तो फेल हो गया हमारा. सेकंड क्या है? ऑड नंबर विद रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन. तो मल्टीप्लिकेशन में क्या है? 5 × 3 = 15. ये हम जो भी ऑड नंबर लेंगे तो मल्टीप्लिकेशन में क्लोजर प्रॉपर्टी हमारी सेटिस्फाई करेगी. सेकंड प्रॉपर्टी क्या है हमारी क्लोजर के बाद? नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारा एसोसिएटिव. तो ये हमें मालूम है कि मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर इज ऑलवेज एसोसिएटिव ऑपरेटर. देन इट इज ऑल्सो सेटिस्फाई द associative property, then it becomes a monoid. Then we check the identity. So identity kya hai? In the case of multiplication, identity element is always 1. Then 1 in the set of odd number. Then it also satisfy the identity property. Then it becomes a semigroup. Then for to group, it must be satisfy the inverse property. In the case of inverse, 3 को मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि ये क्या दे मुझे? आईएनटी एलिमेंट. आईएनटी एलिमेंट कितना है बेटा? 1. तो 3 में कैसे करेंगे? 1/3. तो 1/3 इज नॉट ए 1 है, नॉट ए क्या बोलते हैं, ऑड नंबर. इसका ऑड नंबर, तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा? ये ग्रुप नहीं बन पा रहा है. तो हमारा ये क्या है? सिर्फ सेमी ग्रुप तक ये यहीं तक सेटिस्फाई कर पाएगा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी. अब देख रहे हैं बी में. तो बी में क्या है? इवन नंबर. तो इवन नंबर क्या है विद रिस्पेक्ट टू प्लस ऑपरेटर? That gets always satisfy the closure property because 6 + 4 = 10. 10 is also even number. तुम कोई भी दो नंबर लेंगे, यदि even number उनको sum करेंगे तो हमेशा क्या closure property satisfy करेगा. तो closure property तो ये satisfy करेगा. अब इसके बाद क्या बेटा? Next property हमारी associative. तो associative में क्या होता बेटा? Plus or multiplication, that is always associative operator. तो क्या होगा? ये associative property को satisfy करेगा, कोई दिक्कत नहीं है. Third property क्या है? Identity. तो identity क्या है? With respect to plus क्या होता बेटा? Zero. हमने क्या कहा था?
जो आईएनटी एलिमेंट होगा वो हमेशा क्या होगा, विद रिस्पेक्ट टू सेट नहीं होगा, वो विद रिस्पेक्ट टू ऑपरेटर होगा. इन द केस ऑफ प्लस एडिशन आईएनटी एलिमेंट इज जीरो, इन द केस ऑफ मल्टीप्लीकेशन आईएनटी एलिमेंट इज ऑलवेज वन. तो जीरो इज, तो जीरो बेटा इसमें क्या है, जीरो इसमें दे नहीं रखा है, तो इसका मतलब क्या हो गया, वैसे तो होता है हमारा जीरो ही वन नंबर, मगर इन्होंने क्या है जीरो पहले से ही एक्सक्लूड कर रखा है, तो इसका मतलब क्या है, ये सिर्फ एलजेब्रिक स्ट्रक्चर तक ही रह जाएगा, सॉरी क्या बोलते हैं मोनोइड तक, ये मोनोइड तक हो गया क्योंकि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रहा है. तो बी एस्टिक का मतलब क्या हो गया बेटा, ये क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, किसी को भी तुम दो नंबर इवन नंबर को तुम यदि मल्टीप्लाई करोगे तो हमेशा इवन नंबर होगा, क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा. नेक्स्ट क्या है हमारा एसोसिएटिव, एसोसिएटिव वाला मल्टीप्लीकेशन होता ही है इसलिए ये एसोसिएटिव को भी करेगा. थर्ड क्या है बेटा आइडेंटी, तो आइडेंटी क्या है, इन द केस ऑफ मल्टीप्लीकेशन वन होता है, तो यहाँ पे बेटा वन है ही नहीं, तो इसका मतलब क्या है, ये भी क्या रह के जाएगा हमारा, तो हमारा जो सबसे हाईएस्ट क्या है बेटा हमारा सेकंड वाला, ये आंसर होगा जो सेमी ग्रुप बन पा रहा है, बाकी ये सब क्या है बेटा सिर्फ मोनोइड पे रुक जा रहे हैं ये दोनों, और ये क्या है ये कुछ भी किसी को भी सेटिस्फाई नहीं कर रहा है. इसमें किसी को कंफ्यूजन बताओ मुझे, हाँ बेटा सेमी ग्रुप के बाद मोनोइड आता है ना? नहीं नहीं बेटा, सबसे पहले आएगा एलजेब्रिक स्ट्रक्चर क्लोजर प्रॉपर्टी, एलजेब्रिक स्ट्रक्चर के बाद क्या हमारा मोनोइड, मोनोइड के बाद क्या है बेटा सेमी ग्रुप, फिर क्या ग्रुप, और लास्ट में क्या है एबिलियन ग्रुप. ये बेटा ऑर्डर है एबिलियन ग्रुप, ये ऑर्डर तुम्हें याद रखना है, मैं तुम्हें बताया था पहले भी, एलजेब्रिक स्ट्रक्चर मोनोइड सेमी ग्रुप ग्रुप एबिलियन ग्रुप. तो एलजेब्रिक स्ट्रक्चर लेके क्या है बेटा हमारी क्लोजर प्रॉपर्टी, इन द फॉर द मोनोइड एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, फॉर द सेमी ग्रुप आइडेंटिटी, एंड फॉर द ग्रुप इनवर्स आई एन, और लास्ट के लिए क्या बेटा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. इसमें किसी को कंफ्यूजन बेटा, ये टेबल याद रखो हमेशा, फॉर एलजेब्रिक स्ट्रक्चर क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी मोनोइड एसोसिएटिव, सेमी ग्रुप आइडेंटिटी, ग्रुप इनवर्स प्रॉपर्टी, एबिलियन ग्रुप कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी. अब कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें सर, मोनोइड में तो आइडेंटिटी होती है ना? क्या कह रहे बेटा, तुम्हारी आवाज ही नहीं आई, आवाज सही से नहीं आई. जो मोनोइड होता है ना उसमें तो शायद हमने कल आइडेंटिटी प्रॉपर्टी पढ़ी थी. अच्छा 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 अच्छा, तो ये सेमी ग्रुप होगा, सॉरी मैंने कोई गलती कर दी, हाँ ये मोनोइड होगा, तो ये वाला क्या बेटा हमारा मोनोइड होगा, सेमी ग्रुप नहीं होगा, ये मोनोइड होगा, और ये सब क्या है सेमी ग्रुप तक रह जा रहा है, सही है. तो हमारा सबसे हाईएस्ट क्या है बेटा ए एस्टिक, ये आंसर है इसका. नेक्स्ट बेटा हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बेटा कल हमने देख लिया था, इसका आंसर क्या था, डी नॉट ए सेमी ग्रुप था बेटा. ये वाला क्वेश्चन करो, गेट 2015 का क्वेश्चन है. सर ए ऑप्शन क्या, कौन सा, बोथ कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव, अबाउट बाइनरी ऑपरेटर. तो बाइनरी ऑपरेटर का मतलब क्या हो गया, तो इसकी रेंज क्या है हमारा, यदि इसका सेट देखा जाए तो सेट क्या होगा, बेसिकली सिर्फ जीरो और वन, दो ही वैल्यू है. तो सबसे पहले बेटा क्लोजर प्रॉपर्टी, तो क्लोजर प्रॉपर्टी में क्या है कि हम कोई भी हमने ऑपरेशन फॉलो कर रहे हैं तो क्या हो रहा है हमेशा जीरो वन के फॉर्म में दे रहा है, इसका मतलब ये क्लोजर प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा. तो सेकंड क्या बेटा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में चाहे पी इज नॉट इक्वल टू क्यू, तो हमारा क्या ये एसोसिएटिव को सेटिस्फाई करेगा, थोड़ा सा एक बार सोच लो, एक बार कोई जल्दबाजी नहीं है बेटा. एसोसिएटिव में तीन चाहिए, मतलब हमें तीन एलिमेंट चाहिए होते ना, तो हम लोग एक और उसमें ले लेंगे Q सब, मतलब R सपोज कर लेंगे. क्या करा तुमने इसका,
क्या है बेटा इसका आंसर तुम लोगों का? पहला सर मेरा तो ए आ रहा है, बोथ कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव। हाँ, और किसका क्या आ रहा है बेटा? इसका आंसर बेटा ए सही है, मगर इसका एक तरीका और भी है। मतलब बेसिकली देखा जाए तो ये कौन सी, ये किस चीज की टेबल है हमारी, ये कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है? तुम देख रहे हो बेटा, जब हमारा इनपुट सेम है तो ये क्या दे रहा है, आउटपुट जीरो दे रहा है, और जब क्या है हमारा इनपुट डिफरेंट है तो हमारा क्या है आउटपुट वन आ रहा है। तो ये कौन सा ऑपरेशन होता है? जोर। क्या होता है जोर? ए बी डैश प्लस ए डैश बी, सही है? ये तो होता है ए डैश बी प्लस बी डैश ए। तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा ये हमारा, तो जो ये वाला जो ऑपरेटर होता है वो क्या है, एसोसिएटिव होता ही है और कम्यूटेटिव भी होता है बेसिकली देखा जाए तो। इसका आंसर तो डायरेक्टली है कम्यूटेटिव एंड एसोसिएटिव। ये वाला बताओ, ये सब बेटा मैं तुम्हें करा रखे हैं, ये जो मैंने टेबल बनाई है टेबल में तुम्हें नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स बताई है, सब बता रखे हैं, सेट ऑफ मैट्रिक्स बता रखी है। बताओ इसमें कौन सा सही होगा? सर डी। सर ए। इसका आंसर बेटा बी होगा। अब कैसे? सेट ऑफ ऑल रैशनल नेगेटिव नंबर फॉर्म ए ग्रुप अंडर मल्टीप्लीकेशन। रैशनल नंबर क्या होते हैं? रैशनल नंबर क्या होता है बेटा? Q, इसको हम बोलते हैं Q। तो क्या है, जब Q पॉजिटिव लिखेंगे तो पॉजिटिव रैशनल नंबर, जब Q नेगेटिव लिखेंगे तो मतलब नेगेटिव रैशनल। रैशनल नंबर क्या होता है? जिसको हम P by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो उसके रेंज क्या हो गया बेटा? माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी विथ एंड जीरो, और इसमें सारे नंबर हो सकते हैं। तो सेट ऑफ ऑल नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स सॉरी नेगेटिव रैशनल नंबर फॉर्म ए ग्रुप अंडर मल्टीप्लिकेशन। तो बेटा देखो इसमें मल्टीप्लिकेशन के केस में तुम्हारी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाएगी। यदि हम कोई भी दो नेगेटिव नंबर लेंगे तो उसका हमेशा क्या होगा, जो सम होगा सॉरी मल्टीप्लिकेशन क्या होगा, पॉजिटिव नंबर होगा बेटा। हमारा क्या है, नेगेटिव नंबर है। यदि हमने लेट्स सपोज बेटा माइनस टू बाई थ्री और एक हमने ले लिया मल्टीप्लिकेशन में माइनस थ्री बाई फोर, लेट्स सपोज बेटा यही नंबर ले लिया, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे। तो क्या आ जाएगा, प्लस में आएगा। जो रिजल्ट आएगा वो किस में आएगा, प्लस में आएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा, क्योंकि वो हमेशा पॉजिटिव नंबर आएगा। तुम देखो ना, रैशनल नेगेटिव नंबर फॉर्म ए ग्रुप, तो नेगेटिव नंबर लिख रहा है तो दो नेगेटिव नंबर को यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा क्या देगा, पॉजिटिव नंबर देगा। तो जो उसको वो क्या हो जाएगा, क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो पहला वाला ऑप्शन तो बेटा वैसे ही गलत हो गया, ये क्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा। अब क्या बेटा, सेट ऑफ ऑल मैट्रिक्स फ्रॉम ए ग्रुप अंडर मल्टीप्लिकेशन। तो मैंने क्या कहा था बेटा, मैट्रिक्स के केस में ग्रुप में के लिए क्या है बेटा, हमारा इनवर्स सही है। तो इसमें क्या है बेटा, हमारा इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता, इसी में एक इनवर्स वाली प्रॉपर्टी ही ये डिस्ट्रॉय होगी, बाकी ये तीनों तीनों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करेगा, क्लोजर प्रॉपर्टी भी करेगा और तुम्हारी इसके बाद एसोसिएटिव भी करेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आइडेंटिटी भी इसमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आइडेंटिटी में क्या है, मल्टीप्लिकेशन में इसको वन वन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। मगर इनवर्स क्या होगा बेटा, इनवर्स के केस में ये यहाँ पे फेल हो जाएगा। तो ये वाला सी वाला बेटा हमारा, ये भी हमारा क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो खाली क्या है, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स फ्रॉम ए ग्रुप अंडर मल्टीप्लिकेशन, ये वाला बेटा हमारा सही जाएगा।
सही है। अब सिंगुलर मैट्रिक्स में क्यों होगा बेटा, सिंगुलर मैट्रिक्स में तुमने क्या देखा होगा, जो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, ये क्या लिखा, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। तो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स में क्या है, जिसका डिटरमिनेंट मैं कल भी डिस्कस करा था, इसका डिटरमिनेंट क्या होता है, नॉन जीरो होता है। तो इस केस में क्या होता है बेटा, एक हैमिल्टियन मैट्रिक्स होती है, तो मैं यदि नहीं पढ़ा है तो मैट्रिक्स पढ़ लेना, एक हैमिल्टियन मैट्रिक्स होती है बेटा जो बनती है ना, वो क्या है बेटा, सबके कॉरस्पॉन्डिंग सबका इनवर्स फाइंड आउट कर लेती है विद रिस्पेक्ट टू नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। तो इसका आंसर बेटा बी वाला सही हो जाएगा। सही है, ये वाला बताओ बेटा,